बनना है तो यार हार्दिक पांड्या की तरह बन करके देखो। अभी रिसेंट में मैंने उसके एक इंटरव्यू में एक लाइन सुनी, बड़ी प्यारी सी उसने लाइन बोली कि यार मैं जानता हूँ कि जिंदगी के किस फेज से मैं गुजरा हूँ लास्ट 6 महीने में, जहां पर पूरा जितने मेरे फैन थे मेरे भाई सारे के सारे जो है वो हेटर्स में बदल गए। ठीक है, मेरे अपने घर में क्या चल रहा था वो सिर्फ मुझे पता है, लेकिन फिर भी मैं दुनिया के आगे रोया नहीं।